हेलो एवरीवन। सर्दी खांसी जुकाम में फ़ायदेमंद गुड़ की ऐसी रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आएगी और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करेगी। गुड़ को मेल्ट करना है। मेल्ट होने के बाद इसमें हम अदरक कस के डाल देंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे। अच्छे से गुड़ मेल्ट हो जाएगा, दोनों अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। फिर इसको एक चम्मच में लेके हल्का गुनगुना होने पर इसे रात में सोने से पहले खाना है। इसके ऊपर पानी नहीं पीना है। बहुत ही फ़ायदा करेगी। अगर ये आपको फ़ायदा करे और आपको ये रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर मेरे चैनल को लाइक करें।